गाइस जय माता दी। हेलो गाइस जय माता दी। आपका इस नए वीडियो में गाड़ी प्लेटिना 125 इंजन नॉइस की आवाज़ है, तो आपको स्टार्ट करके दिखाता हूँ। इस गाड़ी के पेपर देखने तो गाइस देख सकते हैं, आपको आवाज़ सुनाई दे रही है। आवाज़ है। तो भैया गाइस ये आवाज़ अपन चेक करते हैं, इसका टैपिट कवर खोलते हैं और इसका आवाज़ चेक करते हैं किस चीज़ की है। टैपिट कवर ऊपर निकालते हैं, तो इसका कवर ओपन करते हैं, ओपन करते हैं। देख सकते हैं इसके टैपिट कितने लूज हैं, आपको ये क्लियर दिखा रहे हैं। देख सकते हैं आप, काफ़ी ज़्यादा लूज़ है। आउटपुट दोनों लूज़ हैं काफ़ी। प्रॉपर अपन सेट कर सकते हैं, आपको क्लियर दिख रहा होगा इसका गैप कितना ज़्यादा है। तो ये गैप ख़त्म करते हैं, फिर अपन आप सुनाते हैं आवाज़ कि अपन टैपिट एडजस्ट करते हैं, कर लिया अपन। बाकी इसका कवर वापस लगाते हैं, अब स्टार्ट करते हैं। जी अब स्टार्ट करके देखते हैं अपन। तो गाइस देख सकते हैं इसकी आवाज़ पूरी ख़त्म हो चुकी है। तक वीडियो देखने के हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में।